आपके पास में हैंडकरचीफ है, अगर आपको कॉफ करना है उहु उहु, ठीक है, ऐसे कॉफ करो, कैसे उहु उहु, मतलब ऐसे तो नहीं कैसे करके खांसते हो वैसे खांसो, पर इसको यूज करो, ठीक है। अगर ये नहीं है आपके पास में, ठीक है, अगर आपके पास में ये नहीं है तो आपने क्या करना है, एल्बो जो है इसको यूज करना है, स्नीज करना है, कॉफ करना है, उसके लिए आप क्या करोगे, अपने एल्बो को ऐसे ऐसे, ठीक है, ताकि जर्म्स जो है वो इधर उधर ना जाए। ये कोई नहीं करेगा ऐसे कोई नहीं करेगा।